ناظرین آداب، میں ہوں آپ کا میزبان شاہنواز ہاشمی اور آج میرے ساتھ ہیں میں یعنی سشما، لے کر حاضر ہیں ہم آپ کا اپنا پسندیدہ پروگرام منظر پس منظر۔ ناظرین، اس پروگرام کے حوالے سے ہم آپ کو دہلی اور اس کے اطراف میں ہونے والی ان تمام سرگرمیوں سے روشناس کراتے ہیں جن سرگرمیوں کے بابت آپ جاننا چاہتے ہیں یا ان سرگرمیوں کو آپ دوبارہ سے جینا چاہتے ہیں۔ ڈی ڈی اردو کی ہمیشہ سے ہی یہی کوشش رہی ہے کہ اپنے ناظرین کے تسکین کا سامان مہیا کرائے۔ آج کی اس کڑی میں ہم یاد کریں گے ان عظیم فنکاروں کو جنہوں نے اپنے زور قلم سے نہ صرف سماجی و ادبی دنیا کے ساتھ ساتھ فنون لطیفہ میں ایک اہم مقام حاصل کیا ہے۔ ناظرین، اس کڑی میں ہم آپ کو دکھائیں گے انجمن ترقی اردو ہند میں منعقدہ سیمینار کی ایک جھلک، جامعہ ہمدرد میں منعقدہ بائیو ٹیکنالوجی موضوع کے اوپر سیمینار کی ایک مختصر سی رپورٹ، اس کے علاوہ علم و ادب کے گہوارے یعنی جامعہ ملیہ اسلامیہ میں جشن اتحاد کی ایک جھلک، اور ساتھ ہی ہم آپ کو ایک ڈرامے کی محفل میں بھی لے جائیں گے جہاں ایک مزاحیہ ڈرامہ پیش کیا گیا جس کا نام تھا اکبر دا گریٹ نہیں رہے۔ تو شہنواز، کیوں نہ اپنے ناظرین کو اس پروگرام سے باضابطہ روبرو کرائیں۔ جی ہاں سشما، آپ نے صحیح کہا، آئیے آپ کے ساتھ اپنے ناظرین کو بھی لیے چلتے ہیں انجمن ترقی اردو ہند، جہاں گزشتہ دنوں اردو ادب کی تاریخ نو کی تشکیل پر ایک سیمینار منعقد کیا گیا۔ اس تقریب میں ہمارے بہت سے ادیب، شعرا اور دیگر لوگوں نے شرکت کی۔ ارے واہ، اس موضوع کے علاوہ بھی کچھ خاص ہے؟ جی بالکل ہے، لیکن اس سے پہلے ایک شعر سن لیجیے کہ سلیقے سے جو ہواؤں میں خوشبو گھول سکتے ہیں، سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں، ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں۔ کیا بات ہے! جی ہاں محترمہ، ہم آپ کے گوش گزار کرتے چلیں کہ دیکھیں، پڑھنے لکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی، آدمی جب چاہے تب پڑھنا لکھنا شروع کر دیتا ہے۔ اور ایسے ہی ایک اور صاحب ہیں، وہ ہیں ونود کمار ترپاٹھی بشر۔ ان کو اردو ادب سے ایسا شغف ہوا کہ سائنس کے شعبے سے سبکدوش ہونے کے بعد انہوں نے باضابطہ اردو کو پڑھنا لکھنا شروع کر دیا، اور پڑھنے لکھنے کے بعد نہ صرف انہوں نے پڑھنا لکھنا شروع کیا بلکہ انہوں نے باضابطہ شعر و سخن کو بھی اپنا لیا، اور بہت ہی جلد، کہا جاتا ہے کہ کہتے ہیں نا، محنت اگر آپ کرتے ہیں تو کامیابی آپ کو مل ہی جاتی ہے، اور اسی طرح سے وہ محنت کرتے گئے اور بطور شاعر وہ صاحب کتاب بھی ہو گئے۔ جی ہاں، مجھے یاد ہے، اور آپ کی مراد جناب ونود کمار ترپاٹھی بشر سے ہے، جن کی کتاب کی رسم رونوائی اسی جلسے میں ہوئی، اور نہ صرف ان کی کتاب کی تعریف ہوئی، ان کی کاوشوں کی تعریف ہوئی، ان کی سراہنا ہوئی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ تمام لوگوں نے ان کی محنت کا اعتراف بھی کیا۔ جب ہم نے ونود کمار ترپاٹھی بشر صاحب سے بات کی تو انہوں نے اپنے متعلق، اپنے کتاب کے متعلق کیا کہا، آپ خود ہی سن لیجیے۔ اردو ادب سے تو پورے ہندوستان کو شوق ہے، کوئی مانے نہ مانے، جانے انجانے، کچھ لوگوں کو جان بوجھ کے شوق ہے، کچھ لوگوں کو انجانے میں شوق ہے، کیونکہ شروع سے ہی ہمیں کبھی سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ ہندی ہے یا اردو ہے۔ جب فلمی گانے سنتے ہیں، غزلیں سنتے ہیں، جگجیت سنگھ کی غزلیں سنتے ہیں، غلام علی کی غزلیں سنتے ہیں، تو ہم یہ سوچ کے نہیں سنتے کہ اردو، ہمیں لگتا ہے کہ ہاں ہماری بھاشا ہے اور ہم وہ سن رہے ہیں، تو وہ محبت اپنے آپ ہو جاتی ہے۔ اب آپ جانے اور انجانے، ایک وہ الگ بات ہے۔ جہاں تک میرا سوال ہے، چونکہ میں لکھتا ہوں اور میں خود غزلیں لکھتا ہوں، اور غزلیں لکھنے والے زیادہ تر لوگ اردو بھاشی ہیں، تو مجھے یہ لگا کہ مجھے یہ اسکرپٹ بھی سیکھ لینی چاہیے، اور کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ آپ اچھا، اور میری کتاب چونکہ اردو میں چھپ رہی تھی، تو مجھے یہ لگتا تھا کہ بڑا بےمانی ہوگا کہ مجھے اردو نہ آئے، اسکرپٹ نہ آئے اور کتاب اردو میں چھپ رہی ہے۔ تو وہ سوچ کر کے پھر میں نے محنت کی، تھوڑی سی مشکل ہوئی شروعات میں، تو بہت مشکل ہوئی، کئی بار تو یہ ہوا کہ چھوڑو یار، یہ اپنے بس کا نہیں ہے، لیکن یہ ہوا کہ نہیں نہیں کیوں نہیں۔ آج میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ 80% مجھے پڑھنے میں دقت نہیں ہوتی، کوئی نیا لفظ آتا ہے تو ضرور جو ہم نے سنا کبھی نہیں ہے تو وہ ضرور اس کو پڑھنے میں دقت ہوتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، یہاں ایک خطبہ بھی تھا جناب ڈاکٹر نریش صاحب کا، جنہوں نے اپنی کار آمد باتیں بھی کہیں، کس انداز میں کہیں، آئیے سن لیتے ہیں۔ جی ہاں سشما، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اردو ادب کی تاریخ کی تشکیل نو موضوع پر یہ تھی کہ اردو ادب کی تاریخ کیسے لکھی جائے۔
इसके ऊपर उन्होंने खुतबा दिया था। तो आइए नाज़रीन के साथ हम आपको भी सुनवाते हैं डॉक्टर नरेश की यह गुफ्तगू। उर्दू अदब के इब्तदाई तारीख नवीसों से एक बड़ी गलती ये हुई कि उन्होंने अलावा दक्कनी के दीगर इलाकाई जबानों के अदब को तारीख में शामिल नहीं किया, जबकि हिंदी अदब के मुवर्रखीन ने डिंगल, अवधी, ब्रज, मिथिला, बुंदेली जैसी बोलियों में तख्लीक हुए अदब को अपनी तारीख में शामिल कर दिया। कदामत साबित करने के लिए पंजाबी अदब के मुवर्रखीन ने भी नाथों सिद्धों की बानियों को अपने अदब का हिस्सा करार दे दिया। उर्दू वालों को के ऐसा न करने की दो वजूहात हो सकती हैं। अव्वल ये कि वो देवनागरी रस्म खत से बेबहरा थे और मकामी बोलियों का बेशतर अदब देवनागरी रस्म खत ही में महफूज था। दूसरी वजह यह हो सकती है कि चूंकि बोलियों पर मुश्तमिल हिंदी शायरी का बड़ा हिस्सा भक्ति अदब था और मुसलमान मुवर्रखीन ने उर्दू अदब बुत परस्ती और अवतारवाद की शायरी को अदब की तारीख में शामिल करना तो दूर की बात है, उसका मुताला भी उनको गवारा नहीं। साथ ही हमने इस इदारे के डायरेक्टर और दूसरे अराकीन से भी इसके बारे में बातें की, आइए जान लेते हैं खुद उनकी जुबानी। फॉर्चुनेटली हम एक ऐसे जमाने में हैं जब पुरानी सारी चीज़ें सरपास हो गई हैं। सोशल मीडिया का ज़माना है, इंटरनेट का ज़माना है, हर चीज़ बहुत तेज़ हो गई है, बहुत हमारा एक्सेस बहुत है। जो किताब दुनिया की किसी लाइब्रेरी में हो हमें चाहिए, वो हमें एक मिनट में मिल जाती है। सारी लाइब्रेरीज अब दुनिया की ऑनलाइन हैं, तो ऐसे वक्त में ज़रूरत है न सिर्फ उर्दू बल्कि दूसरी ज़बानों को भी कि वो अपनी हिस्ट्रीज़ को दोबारा लिखें। अंजुमन ने कोई 75-80 साल पहले पहला काम ये किया था कि जो उर्दू इमला है यानी उर्दू कैसे लिखे उसका स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए। वो रिकमेंडेशंस थी हमारे पास जिसकी बुनियाद पे बाकी लोगों ने काम आगे बढ़ाया। आज हमने फिर ये दूसरा काम शुरू किया है कि जस्ट हमने एक इनिशिएटिव लिया है कि भाई हम लोग मिलें, बैठें और ये सोचें कि नई हिस्ट्री कैसे लिखी जाए। उर्दू अदब की तारीख नवीसी में अशर नौ तश्कील अपने आप में मौजू ही एक तरह से अपील करता है कि ये अनोखा मौजू है। जाहिर है आप सब सेमिनारों को न सिर्फ कवर करते हैं बल्कि अदबी तंजीमों में आप शामिल किए जाते हैं। आपने देखा होगा इस मौजू पर अब तक बहुत कम सेमिनार इनका किए गए, मतलब कम अज़ कम मेरी जितनी उम्र है मुझे याद नहीं है इस मौजू पर कोई सेमिनार रखा गया हो। ये अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद की कोशिश है और ख़ास करके कौमी उर्दू कौंसिल बड़ा फ़रोग उर्दू ज़बान जो आप नाम से ही अंदाज़ा है कि उर्दू के फ़रोग के लिए ये लोग कोशा रहते हैं। तो अंजुमन ने इस बार एक ऐसा मौजू इंतखाब किया है जिसको तमाम उर्दू दुनिया न सिर्फ पज़ीराई कर रही है बल्कि इस पर आगे भी मज़ीद सेमिनार की गुंजाइश है। क्योंकि देखिए मौजू इतना मुख्तसर है बल्कि अगर इस पर किताब मुरतब की जाए तो लाइब्रेरी की लाइब्रेरी लिखी जा सकती है। अब तक हमारे अमायदीन और हमारे मुआसरीन और हमारे दानिशवरान ने इस मौजू पे बहुत कम शमा खराशी की। उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम हमारी ज़बा की है। हम आपको मिलवाते हैं जापान से आए हुए हमारे प्रोफेसर, उर्दू के प्रोफेसर जो जापान में जापानियों को उर्दू पढ़ाते हैं और ये ख़ुद भी जापान नज़ाद ही हैं। तो आइए आपको भी उनसे मिलवाते हैं। जापान में कोई 110 साल पहले से उर्दू या हिंदुस्तानी के नाम से पढ़ाई शुरू हुई है, तो उसका मतलब ये है कि इंडिया या जनूबी एशिया के साथ जापान का ताल्लुक जो है बहुत गहरे थे, ख़ास तौर से तजारती तौर पे बहुत गहरे ताल्लुक थे। इसलिए हमें यानी हमें इंडिया के या जनूबी एशिया के लोगों से बातें करनी थी और इंडिया के लोग जापानियों से बातें करनी थी, तो आपस में दो ज़बानों के जो इल्म है वो चाहिए थी। इसलिए सबसे पहले वो हमारे मुल्क में उर्दू के यानी हिंदुस्तानी के नाम से पढ़ाई तदरीस शुरू हुई है। तो इसके बाद मुसलसल हमारे मुल्क में उर्दू के नाम से या हिंदी के नाम से वो तदरीस वो मुसलसल जारी है। तो कोई अब 110 साल हो गए हैं, तो एक खुशखबर ये है कि वसक में भी कोई साल 2020 में कोई 100 साल जश्न मनाया जा रहा है उर्दू के तदरीस के। तो ऐसे जापान में तो मुसलसल उर्दू के तदरीस जारी है। तो हमारे मुल्क में बीए के लिए 4 साल का उर्दू का कोर्स होता है, तो हर साल ओसाका और टोक्यो में 15 तालिबे इल्मों को
مداخلہ مٹ جاتا ہے. جی ہاں بالکل صحیح کہا آپ نے, اردو زبان کا جادو ہر خاصوں اور عام پر سر چڑھ کر بول رہا ہے. کسی بھی ملک کی ترقی تبھی ممکن ہے جب اس ملک کی عوام اس زبان کو سمجھتی ہے اور بولتی ہے. جی ہاں صحیح فرمایا آپ نے. مسئلہ یہ ہے کہ کسی بھی ملک کی جو عوام ہوتی ہے وہاں کی زبان بولتی ہے, اور جب وہ زبان استعمال کرتی ہے, جس بھی زبان کو استعمال کرتی ہے, اس زبان کا نشہ تو سر چڑھ کر بولتا ہی ہے. آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہماری جو ہندوستانی عوام ہے وہ اردو کو اپنی تفریح کا سامان سمجھتی ہے, اور اپنی تفریح کا جو ذریعہ بنایا, جس زبان کے ذریعے وہ تفریح حاصل کرتے ہیں, یا یوں دیکھ لیجئے کہانی ہو, ڈرامہ ہو, فلم ہو, یا پھر نغمہ ہو, یہ سب کے سب اردو میں ہی تو ہیں. جی ہاں ناظرین, اور اس سلسلے میں ہم نے ڈرامے کے حوالے سے کاظم صاحب سے بھی بات چیت کی. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اردو ڈرامہ یا ڈرامہ ہندوستان کی قدیم ترین اصناف میں سے ایک ہے, بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ پوری دنیا میں پہلے پہل ڈرامہ اگر کہیں کھیلا گیا تو وہ ہندوستان یا یونان ہے. اور ہندوستان میں اتنی قدیم روایت ہمارے یہاں ہے, بی سی سے, بیفور کرائسٹ, قبل مسیح سے ہمارے یہاں ڈرامہ کی روایت ہے. ویسے میں اردو ڈرامے کی شروعات 20ویں صدی کے نصف آخر میں شروع ہوئی, یعنی 1848 میں پہلی بار واجد علی شاہ نے ڈرامہ لکھنا شروع کیا. اس کے بعد اندر سبھا کی روایت کے بعد پارسی تھیئٹر کا ذکر آ جاتا ہے سیدھے سیدھے. لیکن اگر ہم تاریخ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں, اس کو تاریخ کے نقطۂ نظر سے دیکھتے ہیں, تو واجد علی شاہ کے ڈرامے کے حوالے سے بھی مبسوط تاریخ یا اصل تاریخ ہمارے سامنے نہیں آ پائی ہے. ناظرین دیکھا آپ نے کہ لوگ اردو کے فروغ میں کس قدر کوشاں ہیں اور اردو سے کتنی محبت ہے, کتنا عشق کرتے ہیں. صرف اس زبان کو پڑھتے لکھتے ہی نہیں بلکہ اس زبان میں اپنے احساسات کو بھی بیاں کرتے ہیں. جی ہاں صحیح کہا آپ نے کہ عشق اور مشک ایسی خوشبو ہے جس کو انسان جتنا بھی چھپانا چاہے وہ چھپتا نہیں ہے, وہ سامنے آ ہی جاتا ہے. چاہے وہ عشق آپ کو کتابوں سے ہو یا وہ عشق کسی اور سے بھی ہو, میری مراد آپ سمجھ چکی ہوں گی. خیر اپنے پروگرام کے سفر کو ہم آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو اور اپنے ناظرین کو لیے چلتے ہیں علم و ادب کے گہوارے میں. شہنواز اس موقع پر مجھے ایک بہت ہی خوبصورت شعر یاد آ رہا ہے, بولو. بالکل. ذکر علم و ادب نہ چھیڑ انجم. ذکر علم و ادب نہ چھیڑ انجم. جی ذکر علم و ادب نہ چھیڑ انجم, حضرت فوق نظر آتے ہیں. اجی محترمہ رکیے, وہ کہتے ہیں نا کہ اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا. اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا, راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. مطلب مجھے لگتا ہے آپ پھر کسی ادبی گلیارے میں مجھے لے کر جانے والے ہیں. جی نہیں, دیکھیں ادب کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم صرف ادب کی ہی بات کریں. مانا کہ ہمارا پروگرام منظر پس منظر ادبی سرگرمیوں کا احاطہ کرتا ہے, مگر کئی بار چیزیں ادب سے الگ بھی تو ہوتی ہیں. بالکل, تو وہ چیز جو ادب سے الگ ہے وہ کہاں لے کے جا رہے ہیں محترمہ؟ یہ آپ کا قصور نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ یہ آپ کی عمر کا قصور ہے کہ ہر چیز کو آپ ایک ہی زاویے سے, ایک ہی نظر سے دیکھنا شروع کر دیتی ہیں. تو ناظرین آئیے آپ کو ہم لیے چلتے ہیں جامعہ ہمدرد, جہاں بائیو ٹیکنالوجی شعبے میں ایک سیمینار کا انعقاد کیا جا رہا ہے, اور وہاں بائیو ٹیکنالوجی کی فیلڈ میں, یعنی اس میدان میں کیا کچھ ہو رہا ہے یا کیا کچھ ہو سکتا ہے, اس کے کیا کیا امکانات ہو سکتے ہیں, اس موضوع پر وہاں سیمینار چل رہا ہے. تو آئیے اس سیمینار کی ایک مختصر سی رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں. ستارے ہیں یہ درس گہے ہم درد ہیں, یہ درس گہے ہم درد ہیں, یہ درس گہے ہم درد ہیں.
कि हमारे देश में बायोटेक्नोलॉजी में क्या क्या काम हो रहा है अभी और क्या काम जो है होने जा रहा है। तो जो है हमने जैसा कि बताया जो है हिंदुस्तान में जो है जो बायोटेक्नोलॉजी है उसको उसमें हमने प्रोग्रेस किया है रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन में। हमने बहुत सारी जो है वैक्सीन्स हम बना रहे हैं और जो है हमारी तीन मेन कंपनियां हैं बायोकॉन, शांता बायोटेक, भारत बायोटेक जो इस एरिया में काम कर रही हैं। प्लांट बायोटेक्नोलॉजी में हमने बीटी कॉटन जो है उसको इंट्रोड्यूस किया कंट्री में और हमें बहुत ज़्यादा उससे फ़ायदा हुआ। हमारा प्रोडक्शन बहुत बढ़ गया, फार्मर्स की इनकम बढ़ गई, हम जो है अब बजाय इम्पोर्टर के एक्सपोर्टर हो गए काटन के। तो ये जो है दो ऐसी उपलब्धियां हैं बायोटेक्नोलॉजी की जिसको हमने जो है जो बायोटेक्नोलॉजी ने अचीव किया है भारत में। लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है जो है बायोटेक्नोलॉजी में और स्पेशली एग्रीकल्चरल बायोटेक्नोलॉजी, क्योंकि हमारा देश जो है ये प्राइमरली एग्रीकल्चरल इकोनॉमी पे डिपेंडेंट है। हर लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होता है उसमें अपने को बचाने की शक्ति पैदा होती रहती है, वो ह्यूमंस में भी होती है, छोटे ऑर्गेनिज्म में भी होती है, सब में होती है। तो एक नेचुरल बायोलॉजिकल सिचुएशन है वायबिलिटी के लिए। तो सब में ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं और हमें सिर्फ उन मॉलिक्यूल्स को रिकॉग्नाइज करना है और फिर उनको यूज़ करना है, और वो मॉलिक्यूल्स उन्हीं बैक्टीरिया के खिलाफ भी यूज़ कर सकते हैं। तो यही एक साइंस है आज की, और फ्यूचर इस टाइप की साइंस का बहुत ज़्यादा हाई है। बायोटेक्नोलॉजी आज के ज़माने में ये एक नई रिवोल्यूशन ला रही है, जैसा कि मैंने अपने भाषण में कुछ थोड़ा बहुत उसकी झलकी आपको दिखाई थी। तो हम इस माध्यम से, सेमिनार के माध्यम से दो चीज़ें बताना चाहते हैं, न केवल हमारे यहाँ क्या काम हो रहा है बल्कि साथ साथ विदेश में और साथ साथ हमारे भारतवर्ष में क्या क्या काम हो रहा है बायोटेक्नोलॉजी। सुषमा साहिबा, देखा आपने कि इल्म व अदब के अलावा भी एक दुनिया हमारे आसपास आबाद है। जी हाँ, वो है साइंस और टेक्नोलॉजी की। देखिए वहाँ क्या क्या कुछ नए हो रहे हैं, क्या क्या इम्कानात है वहाँ। चलिए एक बार फिर आपको लिए चलते हैं एक और इल्म व अदब के गहवारे में। कहीं आपका मतलब जामिया मिलिया इस्लामिया से तो नहीं है? तो आइए देर न करते हुए आपको हम लिए चलते हैं जामिया मिलिया इस्लामिया में, जहाँ जश्न इत्तेहाद मनाया जा रहा है। इससे पहले कि हम इस जश्न में आपको लेकर जाएं, इस जश्न को आपको दिखाएं, जी, उससे पहले हम इसके कन्वेनर से आपकी मुलाकात करवाते हैं। जश्न इत्तेहाद हम यहाँ पे कर रहे हैं माहौल को मद्देनजर रखते हुए कि एक म्यूज़िक जो सबसे कनेक्ट करता है, मतलब हम सैड होते हैं तो म्यूज़िक सुनते हैं, हम खुश होते हैं म्यूज़िक सुनते हैं, हम म्यूज़िक सबको पसंद होता है, म्यूज़िक की कोई कास्ट, कोई रिलीजन कुछ नहीं होती। इसी को ध्यान में रखते हुए हमने जश्न इत्तेहाद करा टू स्प्रेड यूनिटी थ्रू म्यूज़िक एंड पोइट्री। यहाँ पे हिंदू मुस्लिम सिख सभी आए हुए हैं और सब मिलके एंजॉय कर रहे हैं, और यही हम चाहते थे, यही हमारा एक मोटिव था जश्न इत्तेहाद करने का। ओ लाल मेरी पत रखियो भला झूले लाल, ओ लाल मेरी पत रखियो भला झूले लाल, सिंधड़ी सेवन दास की शाबाज कलंदर, दमादम मस्त कलंदर अली शाबाज कलंदर, दमादम मस्त कलंदर अली दम दम दे अंदर। ओ लाल मेरी, हो लाल मेरी। हम सारे एक ही प्लेटफॉर्म में हैं, एक ही प्लेटफॉर्म से एक ही चीज में हम
हम एक ही प्लेटफॉर्म में, हम एक ही जगह के इंसान हैं, हम कोई अलग नहीं है क्या, क्योंकि हम अगर अपने हाथ काटेंगे तो मेरा भी लाल खून निकलेगा और वो भी हाथ काटेंगे मुस्लिम भी, उनका भी लाल खून निकलेगा। उसमें आप डिफाइन नहीं कर सकते कि कौन क्या है। तो वो हमारी यूथ को भेजने के लिए एक सलाम है कि हम सब एक हैं और एक होके हमें इस देश को बताना है कि कोई अलग नहीं है। यूथ अगर नहीं स्टेप लेगा तो हम इस चीज़ पर आगे नहीं बढ़ सकते। है लकब सदुल्ला है, नाम अली है, नाम अली बेड़ा पार लगा झूले लाल ओ नाम अली। मैं खुद एक सर्वाइवर हूँ, मेरे साथ एक क्राइम हुआ है, तो हमेशा हमारी जो लड़ाई होती है और वो छोटी छोटी चीज़ों को लेके हम एक क्राइम कर देते हैं। तो मेरा एक यही मैसेज होगा कि अपने आर्ट को और अपनी चीज़ों को हमेशा ज़िंदा रखें और हमेशा ऐसे ही आगे बढ़ते रहे अपनी लाइफ में और जितना पॉजिटिव हो सकते हैं, क्योंकि यूथ अब बहुत एक तरीके से बहुत अच्छे अच्छे कॉज के साथ जुड़ रहा है, तो हमेशा उनको गुड लक और ऐसे ही आगे बढ़ते रहे। थैंक यू। अंदर अली दम दम दे अंदर, ओ लाल मेरी, ओ लाल मेरी। नाज़रीन, इस जश्न में सभी कुछ मौजूद था, यानी हम जिस चीज़ को भी पसंद करते हैं, जिस चीज़ के भी दिलदादा हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ एक ही स्टेज पे मौजूद था। यानी एक तरफ यहाँ क्लासिकी मौसिकी का माहौल था, तो दूसरी तरफ जो है क्लासिकी रक्स का माहौल था, तीसरी तरफ शेर व शायरी की महफिल जम रही थी, तो कुछ कविताएं पढ़ने वाले कवि लोग भी मौजूद थे। हाली की कविता है जो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, जो मुझे लगता है कि आज के दौर के लिए वो कविता बहुत ज़रूरी है, कि चल धर्म की बात करते हैं, चल धर्म की बात करते हैं, चल मजहब की बात करते हैं, चल धर्म की बात करते हैं, चल मजहब की बात करते हैं, कुछ बेवजह बात करते हैं, बातें बर्बाद करते हैं, चल खामखा बात करते हैं, चल खामखा बात करते हैं, चल धर्म की बात करते हैं, चल मजहब की बात करते हैं, कुछ बेवजह बात करते हैं, बातें बर्बाद करते हैं, चल खामखा बात करते हैं, चल खामखा बात करते हैं, तेरी जाति मेरी जाति अपनी जाति उसकी जाति इससे आगे की बात करते हैं, तेरी जाति मेरी जाति अपनी जाति उसकी जाति इससे आगे की बात करते हैं। ये जो पूछते हैं बार बार तुमसे मेरे धर्म मजहब के बारे में, उनको बता देना, ये जो पूछते हैं बार बार तुमसे मेरे धर्म मजहब के बारे में, उनको बता देना, मेरी छाती सिख है, मेरे तलवे हिंदू, मेरा लिंग ईसाई है, मेरी पीठ मुसलमानी, मेरे बाल बुद्ध हैं, मेरी उंगलियां जैनी, अब बांट लो मैं किस में कितना हूँ या कौन है मुझ में कितना, अब बांट लो मैं किस में कितना हूँ या कौन है मुझ में कितना, अगर मेरे शरीर के अंग का कोई धर्म नहीं हो सकता तो वो कौन लोग हैं जो मेरे शरीर पर मजहब की मोहर लगाते हैं। नौजवान नस्ल भी अपनी अपनी मौजूदगी का पूरा एहसास दिला रही थी, गोया ये कहा जाए कि ये जश्न वाकई नौजवानों का जश्न था और हर तरह के लोग यहाँ मौजूद थे। इस महफिल में नए नए फनकारों ने अपने लफ्जों को मौसिकी और तरन्नुम का जामा पहनाकर पेश किया। तुझे देखता हुआ कोई तेरे सामने से गुजर गया, तुझे देखता हुआ कोई तेरे सामने से गुजर गया, कभी जो तेरी नजर में था वो चेहरा जाने किधर गया। हुए ना बेगाने तुम हो के और के, देखो तुम ना मेरे ही बने, अफसोस होता है, अफसोस होता है, दिल भी ये रोता है, सपने संजोता है, पगला हुआ, सोचे ये हम थे मिले तुमसे न जाने क्यों। जाने जिया की बात यार तो, जाने मेरे जज्बात यार तो, जाने जिया की बात यार तो, यार तो जब हमने इन फनकारों से बात की तो बैक ज़बा सब ने एक ही लफ्ज़ हमसे कहा, वो ये था कि हमारा काम है मोहब्बत को पहुंचाना, मोहब्बत को फैलाना, हमारा पैगाम है मोहब्बत। तो लीजिए, खुद ही सुन लीजिए कि हमारे फनकारों ने क्या कुछ कहा।
जिस तरह से यूथ हमारा आज का नौजवान एक इंटरेस्ट ले रहा है और वो शायर जो कुछ कह रहा है उसमें अपनी आवाज़ मिला रहा है, इससे हम उसके मन की बात को समझ सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि जश्न इत्तेहाद से और जश्न इत्तेहाद के दौरान हुए इस मुशायरे से एक एक अशार जिसमें कुछ संदेश छुपा हुआ है, जिसमें एक पैगाम है, वो बहुत दूर तक जाएगा और इसका एक मुस्बत असर होगा। और आखिर में मुशायरे का एहतमाम किया गया जिसमें उर्दू के मारूफ शोरा ने शिरकत की। इसके अलावा आपके पास हमारे लिए और नाज़रीन के लिए कुछ और भी ख़ास है क्या? जी हाँ है ना, गुज़श्ता दिनों हम जब एक ड्रामे में गए थे और उस मज़ाहिया ड्रामे में हम महज़ूज़ हो रहे थे, उस ड्रामे का नाम था अकबर द ग्रेट नहीं रहे, बिल्कुल वही, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अरे यहाँ तो मैं भी गई थी, वाकई में मजाक मजाक में इन्होंने हमारे सियासतदान, हमारे सिस्टम और हमारे रहन सहन पर भी भरपूर तंज किया था। ख़ास करके उन्होंने मीडिया को अपना हदवे निशाना बनाया, यानी मीडिया के तौर तरीक़ों पर उन्होंने खुलकर मजाक के ज़रिए बताया कि किस तरीके से मीडिया हमारी सोच को, हमारी समझ को और हमारे रहन सहन को बदलने में मुआविन साबित हो रही है। This person on my left who has been constantly speaking over me. You have been No, you are speaking over no, me. No, Sagar, you have been speaking over me. It. You are speaking over we me. We are not and speaking we have not even started word. The show. This person. वाह, क्या कहने? हर फन की अपनी एक अलग खूबी होती है, हर फन का अपना एक अलग मज़ा होता है। शाहनवाज, मुझे इस प्रोग्राम में आपका साथ और अपने नाज़रीन का साथ बेहद पसंद आया। जी सुषमा, देखिए हम भी यही चाहते हैं कि हमारा ये सफ़र यूं ही चलता रहे, मगर क्या करें, वक्त बड़ा बेरहम होता है, वक्त किसी को इजाज़त नहीं देता कि वो उसके हदूद से आगे बढ़ जाए। क्या करें, वक्त हमें इजाज़त नहीं देता कि हम अपने इस सफ़र को मज़ीद आगे बढ़ाएं, वरना यकीन जानिए कि हमारा दिल भी चाहता है कि आपका साथ यूं ही बना रहे और अपने नाज़रीन को हम ऐसे ही और कई मंज़र और उसके पस मंज़र से रूसनाश कराते रहें। तो नाज़रीन, हम आपसे विदा लें, उससे पहले हम चाहते हैं कि आप अपनी आरा, अपने ख्यालात का इजहार करना हमसे ना भूलें, यानी आप अपने मशवरों से भी आप हमें नवाज सकते हैं और आपको अपने मशवरों के लिए, अपने राय के लिए क्या करना होगा, मेल करना होगा। और हमारा मेल आईडी है, जी हमारा मेल आईडी है ddurdufeedback@gmail.com। पता एक बार फिर से सुन लीजिए। जी फिर से दोहराती हूँ, ddurdufeedback@gmail.com। तो नाज़रीन, इसके अलावा आप सिर्फ टीवी सेट पे ही नहीं बल्कि आप हमसे मुखातिब हो सकते हैं, आप हमसे जुड़ सकते हैं, आप हमसे राब्ता कर सकते हैं सोशल मीडिया पर भी, और सोशल मीडिया के एड्रेस हैं जो आपको अपने टीवी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। जी बिल्कुल दिख रहा होगा। तो नाज़रीन, इसी के साथ कि अगली बार आपसे कुछ और मंज़र और उसके पस मंज़र के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए मुझे यानी शाहनवाज़ हाशमी और सुषमा को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।